So hi everyone and welcome back once again to the channel. So last time when I was taking the session on government scheme, the revision session on the government scheme, so many students were asking this question. How should we cover the government scheme? Hum government scheme kaise kare? Itni sari government scheme hai. How should we cover? How do we cover? How can we cover the government scheme? Theek hai? So in today's session, I'm going to tell you that how do I remember government scheme? मैं कैसे government scheme को याद रखता हूँ? So if you guys have watched that session या कोई भी session अगर आपने मेरा देखा होगा, तो मैं आपको extra information बहुत सारी provide कराता हूँ in every session, alright? And all these extra information ये सारी मुझे कैसे याद रहती हैं? So I'm gonna tell you all these things in this session. Now if you guys are expecting, let me give you a warning here. If you guys are expecting कि मैं आपको आज के सेशन में कोई चूरन देने वाला हूँ या कोई जादू का मंत्र देने वाला हूँ या कोई छड़ी देने वाला हूँ on how can you remember the government scheme, then this session is definitely not for you. आपको मेहनत करनी पड़ेगी. I can just tell you that how do I remember government scheme and I can just tell you some basic tips and tricks on how you can remember the government scheme. All right. So let's talk about this session, guys, and let me tell you about the government schemes in detail, how you can remember all the government scheme. So main jo cheezein karta hu main aapko wo bataunga. So I hope aapko usse fayda milega and definitely milega kyunki mere ko bhi milta. Okay, so first of all let me tell you that there are certain elements which are associated with a scheme. Kuch elements hote hain scheme ke sath aur wahi aapko karne hain. Number one, the very first element is the objective of that scheme. And I have told you guys so many times that you don't have to remember the objective. You just have to focus on the name of the scheme. The objective is hidden in the name of the scheme only. Then there is another element, that is the launch year. And this question, one student was asking this question, that is the launch year important to remember? Yes, it is important to remember for the RBI Grade B examination. Ye important hai. Theek hai na? Then ministry, of course, ministry is the third element. After that, if there are certain targets, there are various schemes in which there are certain targets which have been set by the government of India. Then if there is any other nodal implementing agency for implementing that scheme. And finally, iske alawa koi agar key features hai to, like for example, what steps government will take to implement this scheme, is if there will be any committee for supervision of this scheme, etc., etc., any other key features jo ki us scheme ke hai. And please focus on this word, key features, not all features. All features mat karne jana, theek hai, kyunki aapke paas itna time nahi hai ki aap ek 200 panne ke scheme document ko pura baith ke yaad karoge. Ek scheme ka document jo hota hai, that is of around 200 pages, 100 pages, 200 pages, aise hote. Do you think कि वो 200 पेजेस याद करने की जरूरत है? ठीक है ना? So these are some of the elements of a government scheme. ठीक है? अगर आप कभी नोट्स भी बना रहे हो अपने, तो आप इन एलिमेंट्स के हिसाब से अपने जो नोट्स है वो बना सकते हैं. ठीक है? फर्स्ट ऑफ ऑल यू कैन राइट द ऑब्जेक्टिव, देन लॉन्च ईयर, देन मिनिस्ट्री, देन टारगेट्स, देन नोडल इंप्लीमेंटिंग एजेंसीज इफ इट इज देयर, एंड फाइनली द अदर की फीचर्स. ऑलराइट, एंड नाउ व्हाट आई डू. ठीक है, मैं क्या करता हूँ, जब भी मैं स्कीम पढ़ता हूँ तो मैं स्कीम को डिवाइड कर लेता हूँ दो पार्ट में. एंड इफ यू हैव वॉच्ड एनी सेशन ऑन गवर्नमेंट स्कीम विच वॉज कंडक्टेड बाय मी, देन इन दैट सेशन आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने एक तरीका डिवाइस किया था फॉर रिमेंबरिंग द गवर्नमेंट स्कीम, और वही तरीका मैं फॉलो करता हूँ. ठीक है, तो वॉट आई डू इज आई डिवाइड अ स्कीम इन टू टू पार्ट्स. देर आर वेरियस थिंग्स इन अ गवर्नमेंट स्कीम्स which we can learn effortlessly, जिसको हम logically याद कर सकते हैं. ठीक है, and then of course there are various things which we have to remember, जो कि हमें याद करनी पड़ेंगी, मगअप करनी पड़ेगी. ठीक है, so you have to divide a scheme into two parts. One part which you can do effortlessly, जिसमें आपका कोई effort नहीं लग रहा, और दूसरा part जो कि आपको याद करना पड़ेगा. alright, now for example, now you must be wondering, यार ये कैसे करेंगे हम, आप तो टीचर हो, आप तो कर सकते हो, हम कैसे करेंगे, आपके पास तो टाइम है, हमारे पास तो टाइम नहीं है. भाई देखो, ऐसा है, टाइम तो किसी के पास भी नहीं है और सबके पास है. ऑलराइट, सो लेट मी टेल यू, लेट मी गिव यू एन एग्जांपल फॉर दिस. ठीक है, सो इफ आई टेक एन एग्जांपल ऑफ दिस स्कीम असीम, अम्बेडकर सोशल इनोवेशन इंक्यूबेशन मिशन. ठीक है,
इसका एग्जाम्पल पकड़ के चलते हैं, इससे आपको समझ में आ जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स टॉक अबाउट द थिंग्स विच यू कैन डू एफर्टलेसली, जो कि आप एफर्टलेस तरीके से कर सकते हो। अब इस जो स्कीम का नाम है, देखो असीम से कुछ नहीं होगा, आपको स्कीम का नाम पूरा याद होना चाहिए, अंबेडकर सोशल इनोवेशन इंक्यूबेशन मिशन। अंबेडकर जी की बात हो रही है, विच मीन्स दैट दिस स्कीम इज डेफिनेटली टॉकिंग अबाउट द एससी कैटेगरी पीपल। ऑलराइट, देन देयर इज अ कीवर्ड इनोवेशन। इफ दे आर टॉकिंग अबाउट इनोवेशन देन डेफिनेटली देयर विल बी इट विल डेफिनेटली बी लिंक्ड टू द एंटरप्रेन्योरशिप या फिर डिजिटल इकोसिस्टम से कहीं ना कहीं रिलेटेड होगा। एंड देन इंक्यूबेशन, इंक्यूबेशन का मतलब आप ग्रोथ से रिलेट कर सकते हो, या इंक्यूबेशन का मतलब क्या होता है, टू प्रोवाइड सपोर्ट टू द स्टार्टअप्स। ऑलराइट, तो अब ये जो कीवर्ड्स हैं, थ्रू दीज कीवर्ड्स यू कैन इजीली आइडेंटिफाई द ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्कीम और नॉट। द ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्कीम इज टू प्रोवाइड एंटरप्रेन्योरशिप अपॉर्चुनिटीज टू द एससी कैटेगरी पीपल, दैट्स इट। एन ऑब्जेक्टिव को एक एक वर्ड करके याद रखने की जरूरत ही नहीं है, बिकॉज एग्जाम में लिखना थोड़ी ना आपको ऑब्जेक्टिव, और अगर डिस्क्रिप्टिव में लिखना भी हुआ तो ठीक है, अपने वर्ड्स में लिख सकते हैं। ऑलराइट, देन मिनिस्ट्री ऑफ कोर्स याद रखने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, बिकॉज इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द वेलफेयर ऑफ एससीज देन डेफिनेटली द मिनिस्ट्री शुड बी मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट, सो दिस इज ऑल्सो एफर्टलेस थिंग। एंड देन अब देखो, ये जो इस स्कीम के अंदर एक एलिजिबिलिटी गिवन है, ठीक है, नाउ यू कैन सी कि ये एलिजिबिलिटी कितनी टेक्निकल है, सो दे आर डेफिनेटली नॉट गोइंग टू आस्क एनीथिंग फ्रॉम दिस एलिजिबिलिटी, बट यू हैव टू रीड इट, बिकॉज येस एक ब्रीफ आइडिया अबाउट द एलिजिबिलिटी होना चाहिए। ऑलराइट, तो दीज आर ऑल एफर्टलेस लर्निंग, एक बार पढ़ लो, याद करने की जरूरत ही नहीं है, याद रहेगा तो भी ठीक है, नहीं रहेगा तो भी ठीक है, बिकॉज दे आर डेफिनेटली नॉट गोइंग टू आस्क एनीथिंग फ्रॉम हियर। ऑलराइट, एंड नाउ थिंग्स टू रिमेंबर, लॉन्च ईयर तो देखो याद करना ही पड़ता है, ठीक है, लॉन्च ईयर तो याद करना ही पड़ता है। एंड फॉर लॉन्च ईयर लेट मी टेल यू वन थिंग, यू गाइस कैन डू वन थिंग, देखो देर आर वेरियस स्कीम्स विच वर लॉन्च इन 2014, देर आर वेरियस स्कीम्स विच वर लॉन्च इन 2015, 2016, 2017, एंड द कन्फ्यूजन, जो सबसे ज्यादा कन्फ्यूजन होती है वो इन चार सालों में ही होती है, 2014, 15, 16, 17, क्योंकि 2018 के बाद से चीजें मैंने देखा है कि लोगों को याद रह जाती है, जैसे आयुष्मान भारत 2018 में याद हुई थी, लॉन्च हुई थी, सबको याद है, बट जो सबसे ज्यादा कंफ्यूजन है ना वो इन चार सालों में होती है। सो यू गाइस कैन डू वन थिंग, यू कैन मेक अ लिस्ट ऑफ ऑल द स्कीम्स विच वर लॉन्च इन 2014, देन अनदर लिस्ट फॉर 2015, अनदर लिस्ट फॉर 2016, अनदर लिस्ट फॉर 2017। तो जब आप उस लिस्ट को पढ़ोगे ना, और जब आप एग्जाम में रिकॉल करने की कोशिश करोगे, तो आपकी आईज, जो आपका आइकॉनिक व्यूज है, जो आपके ब्रेन ने आपकी आईज से जो इमेज स्टोर करी थी, वो आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा रिकॉल करने में, ठीक है। सो फॉर लॉन्च ईयर, जो लॉन्च ईयर में कंफ्यूजन होती है, उसके लिए आप ऐसा कर सकते हो, ठीक है। एंड ये कुछ की फीचर्स हैं, ऑफकोर्स अब देखो इन की फीचर्स को कुछ भी आप इसमें क्या ट्रिक लगाओगे, एंड प्लीज रिमेंबर वन थिंग, देखो मैंने कई स्टूडेंट्स को देखा है कि यार आप हमें इसके लिए ना ट्रिक्स बता दो जी, या कोई शॉर्ट ट्रिक्स बता दो या शॉर्ट टिप बता दो। देखो यार ट्रिक भी तो याद ही करोगे, ट्रिक भी तो याद करोगे। मान लो कि किसी एक स्कीम के लिए आपने 5 ट्रिक डिवाइस कर ली, तो 5 ट्रिक्स याद करने के बजाय यू कैन रिमेंबर द एंटायर स्कीम, और सारे चीजें तो याद करनी नहीं है, जैसे मैंने आपको बता दिया, देर आर ओनली फ्यू थिंग्स विच यू हैव टू रिमेंबर, ठीक है, एंड देर आर वेरियस थिंग्स विच यू कैन डू एफर्टलेसली। ऑलराइट, एंड जैसे ये है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, अब ऑफकोर्स नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जिनको बेनिफिट मिलेगा वो भी आपको याद करना पड़ेगा, देर इज नो यू नो गुरु, देर इज नो शॉर्ट ट्रिक फॉर दिस, ठीक है। तो दिस इज द एग्जाम्पल, दिस इज द एग्जाम्पल हाउ यू कैन डिवाइड अ गवर्नमेंट स्कीम into that part which you can do effortlessly and into that part which you have to remember, ठीक है। And ये इस तरीके से बहुत सारी चीजें ऐसी हो सकती हैं जो कि आपको याद करनी पड़े। And finally, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, that I am not going to tell you any, I am not going to give you any जादू की छड़ी in this scheme, कि आप in this session कि आपको हाँ ये कर लोगे तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। एक ही तरीका है, एंड दैट इज रिपीटेशन, रिपीटेशन एंड रिपीटेशन, रिवीजन, रिवीजन एंड रिवीजन। किसी भी फैक्ट को याद करने का तरीका एक ही होता है, चाहे वो करंट अफेयर हो या गवर्नमेंट स्कीम हो, बार बार पढ़ते रहो, बार बार पढ़ते रहो। एक स्कीम को जब तक मैं 5-6 बार नहीं पढ़ता, तब तक मुझे याद नहीं होती है। एंड ऑफकोर्स ऐसा करना ही पड़ेगा ना यार, एक बार में जब आपको आपके पापा ने अपना नाम बताया था, तो एक बार में क्या आप अपना नाम भी याद रख पाए थे? आपको अपना लिखना, अगर मैं नाम की स्पेलिंग की बात करूं स्पेसिफिकली, यस मुझे याद आया, अभी कुछ टाइम पहले एक स्टूडेंट ने मेरे से पूछा था कि यार स्पॉटलाइट पढ़ते हुए 4 दिन हो गए, अभी तक मैं कुछ याद नहीं रख पा रहा हूं।
भाई साहब 4 दिन में आप अपने नाम के स्पेलिंग भी याद नहीं कर पाए थे जब आपके मम्मी पापा ने आपको नाम बताया था, जब आप अपने नाम की स्पेलिंग 4 दिन में नहीं याद कर पा रहे हो, तो हाउ यू कैन एक्सपेक्ट दैट यू कैन लर्न द एंटायर स्पॉटलाइट इन 4 डेज एंड यू कैन रिकॉल इट एट वंस? इट इज नॉट पॉसिबल. सो देयर इज ओनली वन वे आउट गाइज, एंड दैट इज रिविजन, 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 नथिंग मोर देन दैट. एक चीज को 5-6 बार पढ़ोगे तभी जाके चीजें याद होंगी, अदरवाइज नहीं होंगी. अब तुम्हारे दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि आपके पास तो यार एक ही काम है पूरे दिन गवर्नमेंट स्कीम का, तो आप तो पढ़ सकते हो, हम तो नहीं पढ़ सकते, हम बहुत ईजी हैं. तो देखो भैया मेरे पास भी बहुत काम है, नॉट ओनली दिस गवर्नमेंट स्कीम्स, आई एम डूइंग डेली हिंदू एनालिसिस, आई एम डूइंग PIB एनालिसिस, आई एम मेकिंग क्वेश्चंस फॉर दीज रिविजन सेशंस, आई एम टेकिंग दीज सेशंस, एंड उसके अलावा भी बहुत सारे छोटे छोटे काम हमारे ऑफिस में होते हैं. तो यू कांट से कि मेरे पास कोई और काम नहीं है तो मैं तो पूरा दिन गवर्नमेंट स्कीम पढ़ता रहता हूँ. ऑलराइट, एंड यस वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, आपकी प्रायोरिटी आपका आगे एग्जाम है तो आपको टाइम तो देखो देना पड़ेगा. ऑलराइट, सो गाइस दिस वॉज द सेशन, दिस ऑल दीज थिंग्स जो कि मैं आपको बताना चाहता था थ्रू दिस सेशन. तो एक ही तरीका है फाइनली, अगर मैं आपको बताऊं, सबसे पहली बात तो आपको एलिमेंट्स आइडेंटिफाई करने हैं जो कि मैंने आपको आइडेंटिफाई करा दिए. दूसरी बात, यू हैव टू डिवाइड अ स्कीम इनटू 2 पार्ट्स, एफर्टलेस एंड द थिंग्स टू रिमेंबर, एंड फाइनली रिविजन, रिविजन एंड रिविजन, बार बार रिवाइज करते रहो, चीजें डेफिनेटली याद होंगी. एंड जो हमारे गवर्नमेंट स्कीम के सेशन है वो अटेंड करते रहो, उससे आपको काफी ज्यादा बूस्ट अप मिलेगा. ठीक है, एवरी संडे, अभी संडे को भी आई थिंक आज ही हमारा गवर्नमेंट स्कीम का सेशन होने वाला है, तो प्लीज बी प्रिपेयर फॉर दैट. ऑलराइट, एंड लेट मी टेल यू दैट वी हैव लॉन्च्ड अ क्रैश कोर्स फॉर द अपकमिंग आरबीआई ग्रेड बी एग्जाम, वेयर यू कैन गेट एवरीथिंग रिलेटेड टू योर अपकमिंग आरबीआई ग्रेड बी एग्जाम. एंड इफ यू वांट टू एनरोल इन दिस कोर्स, यू कैन डाउनलोड दिस अनुज इन द लैब फ्रॉम द गूगल प्ले स्टोर. ऑलराइट, तो ठीक है, यही बताना था, इतनी छोटी सी बात थी, ज्यादा टाइम आपका नहीं लेना चाहता, नहीं वेस्ट करना चाहता, छोटा सा सेशन ज्यादा फायदा. So goodbye, take care and God bless.